आपके साथ कभी ऐसा हुआ है मंजिल से पहुंचने से पहले ही ट्रेन मिस हो जाना? कुछ ऐसा ही होने वाला था हमारे साथ गाजियाबाद रेलवे स्टेशन पर। तो चलिए अभी हम लोग हमारी ब्रह्मताल ट्रैक की सीरीज को स्टार्ट करते हैं और आज हमारा पहला दिन है। और इस पूरी ट्रेन जर्नी में हमारा बेस्ट व्यू था माउंटेन्स का माउंट आबू पर। और आज की हमारी डेस्टिनेशन है हरिद्वार। ये हमारे लिए एक 24 आवर्स की बोरिंग सी ट्रेन जर्नी रही थी। और जस्ट हम लोग हरिद्वार पहुंचे तो हम लोगों ने तुरंत यहाँ का स्ट्रीट फूड ट्राई किया था। भूख बहुत ज़्यादा लग रही थी इसलिए दाल कुलचे, जिसका मैंने नाम भी पहली बार सुना और टेस्ट भी पहली बार किया।